अरे वाह! हमारे पास कितने सारे टॉय हैं। देखो, जेसीबी है, कबूतर है, कार है और इतनी सारी कारें हैं, हेन है और ये देखो लाइन है। हमारे पास बहुत सारे टॉय है, ये रैबिट है, ट्रैक्टर है, एक कार और है हमारे पास। अरे वाह! कितने सारे टॉय हैं हमारे पास। अरे वाह! ये तो रैबिट है और ये क्या है? ये तो लाइन है। अरे वाह! ये तो बैलगाड़ी है। कितनी सारी बैलगाड़ियाँ हैं हमारे पास। अरे वाह! ये तो बिल्ली है और ये तो एलिफेंट है और ये देखो, ये तो लायन है और ये देखो हेन है। बहुत सारे टॉय हैं। अरे वाह! ये तो कबूतर है और कितनी सारी कारें हैं हमारे पास। ये देखो ट्रेन चल रही है। अरे वाह! कितनी प्यारी ट्रेन है। ये देखो रुक गई। ये देखो इसको और चलाओ। देखो कितनी तेज दौड़ रही है। अरे इसको ठीक करो। और ये देखो चलने लगी। अरे वाह! ये देखो उल्टी जा रही है। देखो ये तो पटरी से उतर गई। इसको ठीक करना होगी। ये देखो ट्रेन है हमारे पास और ये देखो भालू है। अरे वाह! कितने सारे टॉय हैं। ये देखो ये तो डायनासोर है और पैरट है और ये देखो कारें कितनी हैं हमारे पास। इतनी अच्छी अच्छी कारें हैं हमारे पास। हेन है और ये देखो पैरट है। अरे वाह! कितने सारे ट्रक हैं हमारे पास। ये तो ट्रैक्टर ट्राली है। अरे वाह! कितने सारे खिलौने हैं। ये तो गाय है हमारे पास। बहुत सारे एनिमल्स हैं। अरे वाह! ये तो रैट है। अरे वाह! ये तो देखो, ये तो एलिफेंट है और ये क्या है? इधर इसको दिखाना। ये देखो ये तो चूहा है। अरे वाह! ये तो खरगोश है। अरे वाह! ये तो गाय है। कितने सारे टॉय हैं हमारे पास। अरे वाह! ये देखो, वाह वाह! ये देखो खरगोश ये है। ये देखो और ये हमारे पास एक गाय और है और ये देखो कछुआ है, ये पैरट है। बहुत सारे टॉय हैं। अरे वाह! इतनी सारी बैलगाड़ियाँ हैं। अरे वाह! ये तो देखो हमारे पास एलिफेंट है और एरोप्लेन भी है। अरे वाह! ये देखो मछली है। बहुत सारे टॉय हैं हमारे पास। ये कछुआ है और ये देखो ऑटो रिक्शा है और ये बस है हमारे पास। बहुत सारे टॉय हैं। ये देखो कार, इसको चला के